दोस्तों अगर एक्शन मूवीज में साउंड इफेक्ट ना हो तो ये लोगों के लिए काफी ज्यादा बोरिंग बन जाएगी। लेकिन क्या आपको पता है कि एक्शन मूवीज में यूज होने वाले साउंड इफेक्ट्स आखिर कैसे बनाए जाते हैं? अगर नहीं पता तो चलिए जानते हैं। आपने फिल्मों में बोन ब्रेकिंग के कई सीन्स देखे होंगे, जिसे आर्टिस्ट सब्जियों और अखरोट को तोड़कर कुछ इस तरह से बनाते हैं। वैसे ही तलवारबाजी के साउंड इफेक्ट को ये आर्टिस्ट कुछ इस तरह से बनाते हैं। और आपको बता दें कि पंच के साउंड इफेक्ट को बनाने के लिए ये आर्टिस्ट मीट पर मुक्का मार के कुछ इस तरह से बनाते हैं। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करना।